हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। तो आ गया भाई मेरे हाथ में एक और नया पार्सल। अब देखते हैं इसमें है क्या। तो चलिए मिलकर करते हैं इसे अनबॉक्सिंग। वैसे देखने में तो कार्ड सा लग रहा है, पर ये कुछ घर की डेकोरेशन वाला ही कुछ आया होगा क्योंकि मैंने मंगवाया था। ये तो भाई ओपन ही नहीं हो रहा। फिर उधर से मैंने सेलो टेप को उतारना चाहा, तो फिर धीरे धीरे करके मैं इसे उतार रही थी। मेरी गलती थी कि मैंने कोई सीज़र वगैरह नहीं रखी, तो पर उतरने लगा, सेलो टेप उतर ही गई। और देखते हैं भाई इसमें अब है क्या। इसमें है भाई डेकोरेशंस के लिए, अपने रूम को बहुत अच्छे से आप डेकोरेट कर सकते हो। ये और भी मंगवा सकते हो। मैंने फ़िलहाल एक ही पीस मंगवाया।